नमस्कार दोस्तों। मैं पवन कुमार गोड्डा झारखंड से हूँ और मुझे भी इंडाइजेशन का, गैस का और सीने में जलन, खट्टा ढकार, जब भी खाना खाता था काफ़ी आवाज़ करता था, गैस ढकार आता था। मैंने काफ़ी दवाइयाँ भी ली, लेकिन परमानेंटली इसका कोई सॉल्यूशन समझ में नहीं आया मुझे। जब मैं दवा लेता था तो मुझे आराम हो जाता था, लेकिन मेरे एक दोस्त ने मुझे दो प्रोडक्ट मोदी केयर का उन्होंने मुझे सजेस्ट किया था। एक पुदीना तुलसी था और दूसरा त्रिफला था। जब मैंने इसे लेना शुरू किया तो डे वन से ही काफ़ी मुझे इसके फायदे समझ में आने लगे। तो फिर मैंने इसे रेगुलर लेना शुरू किया। जब मैंने रेगुलर लेना शुरू किया, इसके बहुत अच्छे फायदे हुए और आज के डेट में मैं इन सारी समस्याओं से फ्री हूँ। और थैंक यू करना चाहता हूँ मोदी केयर का, जिन्होंने इतना अच्छा प्रोडक्ट पब्लिक के लिए बनाया है। सो थैंक यू, शुक्रिया।